जी सत श्री अकाल जी। सो अज आप बना रहे हैं रेशे की दवाई, रेशे दी गोलियां। जिमें खंघ लग जाती, रेशा हो जाता वा ठंड के है ना, तो वो वास्ते गोलियां तैयार की जा रही ने। ये आप पाई आ तुलसी, काली तुलसी तो आम अपनी जी हरी तुलसी होंगी आ, यानी राम तुलसी तो श्याम तुलसी दोने, और सुंड का पाउडर, आ सुंड पाई आ तुलसी, आ काली तुलसी। देखो ये डंडियां होंदियां कालियां, इनू कहते आ श्याम तुलसी। तो आ होंदी आ अपनी हरी तुलसी जी अपने आम घरां दे विच लगी होंदी आ, इनू कहते आ राम तुलसी। तो ये होर पाया पा कालियां मिर्चां, शहद, ठीक है जी। कालियां मिर्चां, शहद, सुंड, मलट्ठी, राम तुलसी, श्याम तुलसी, ये आप चीज़ां पाइयां ने। तो पा के आप देखो गोलियां बट रहे हैं। ये गोलियां बटनियां आप, तो एक एक गोली सवेरे दोपहरे शाम जिन्हों रेशा होवे, खंघ होवे, जुकाम होवे, उहदे वास्ते आप ये तैयार कर रहे हैं। सो तुहाडा अपना वैद जगिंदर सिंह। आ देखो गोली नूं आए हत्थ दे फड़ के बड़ी वधिया शहद दे नाल गोली बट्टी जाती है, और इन्हें सुक भी जाना। ये एक आम नॉर्मल बंदा भी जीभ के उत्ते रख के चूस सकदा। खास करके जिहड़े संगीत प्रेमी आ, गाउण दा शौकीन ने, गाउणा जाण चाहुंदे आ, गायक बनना चाहुंदे आ, कलाकार लोग ने, उन्हां वास्ते तां अमृत दिन दे विच 2 वारी चूसे तां गला साफ रहिंदा वा। ऐ जीभ के उत्ते रख लैणी आ ते इनूं हौली हौली प्यार दे नाल चूसना। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ काली मिर्चा, मलट्ठी आ, शहद आ, राम तुलसी आ, श्याम तुलसी ते सुंड आ, सारिया चीज़ां बराबर मात्रा च लैणियां ने। तुलसी के पत्ते भी, राम तुलसी भी, श्याम तुलसी भी, कालियां मिर्चां भी, ये तिन्ने 30-30 ग्राम लए हुए ने। पत्ते थोड़े जे घट हो सकते आ, ये अंदाजे नाल पाए ने मैं राम तुलसी ते श्याम तुलसी दे। सो किसी नूं भी खंघ होवे, जुकाम होवे, उहदे वास्ते बहुत ही वधिया अमृत दवाई है। इन्नी क बेनती प्रवान करो। अगे तो कोई होर नुस्खा तैयार करांगे, वो भी तुहाडे नाल शेयर करांगे। चैनल नूं सबसक्राइब करना, वीडियो नूं लाइक करना, तो शेयर जरूर वाला बटन जरूर दबना, तो बैल आइकॉन चैनल का जरूर दबना। बैल आइकॉन जरूर प्रेस करिया करो जो सबसक्राइब कर दो। धन्यवाद।